हेलो एवरीवन, मैं आज एक ऐसा नुस्खा लेकर आई हूँ। आजकल मौसम चेंज हो रहा है, खांसी बहुत हो रही है सबको। बच्चों को बहुत खांसी हो रही है, हम दवाइयाँ दे दे के थक गए हैं। तो आप एक काम कीजिएगा, एक कच्चा अमरूद, मतलब पका ना हो ज़्यादा, उसको ना आप तवे पे भून लीजिए। जैसे आप भरते के लिए बैंगन को भूनते हैं उस टाइप पे से आप भून लीजिएगा। उसके बाद ये जो काला आपका छिलका हो जाएगा उसको सारे को रिमूव कर लीजिएगा। और रिमूव करने के बाद इसको गरम गरम ही कट कर लीजिएगा। और बच्चों को ना थोड़ा कोसा कोसा में ही खिलाना है, मतलब गरम गरम ही थोड़ा सा खिलाना है। इसके ऊपर आप नमक डाल के बच्चों को खिलाना, और देखना बिना दवाई के इतनी दवाइयाँ खिलाने के बाद ठीक नहीं होती, वो इससे ठीक हो जाएगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब। थैंक यू सो मच।